मुनासिब प्राइस पे लेके आ रहे हैं, प्राइस पे, कम कीमत पे, कम कीमत में, बजट कम है, बजट कम है और उनका काम भी ज़्यादा नहीं है। ये भी मैं आपको बता दूं, मतलब घर में बच्चों के कपड़े आल्ट्रेशन करने होते हैं, कभी वो पिको कर लिया, ये छोटा मोटा डिज़ाइन बनाना है, तो उसके लिए ये बहुत ही कम प्राइस पे बड़ी खूबसूरत सी ये हमारे पास ये छोटी मशीनें हैं, यानी कि घर के यूज़ के लिए बहुत अच्छी, बेहतरीन है जी, बेहतरीन है। इसको आपको चला के भी दिखाते हैं, ये भी इसी तरह से बटन से चलेगी। ठीक है, देख पिको, सिलाई, पैच वर्क इस पे भी आप कर सकते हैं। ये सब ऑप्शन है। ये देखें, ये कैसे चेंज होते हैं, यहाँ से चेंज होंगे जी, यहाँ से चेंज होंगे। अच्छा रिजल्ट है। प्राइस क्या देने जा रहे हैं? ये भी मशीन अगर आप इंपोर्ट करें तो 30,000 से ऊपर है ये मशीन। ठीक है। और हम दे रहे हैं क्लाइंट को, ये रमज़ान ऑफर है, 8,500 में दे रहे हैं।